आज हम बात करने वाले हैं धरती के एक अजीबोगरीब निवासी स्टार नोज्ड मोल के बारे में। यह मोल अपनी अनोखी नाक और अद्भुत क्षमताओं के लिए जाना जाता है। स्टार नोज्ड मोल की नाक सबसे ज्यादा पहचानी जाने वाली विशेषता है। ये 22 फ्लैशी टेंड्रल्स से युक्त होती है जो लगातार हिलते रहते हैं। ये टेंड्रल्स न केवल स्पर्श और जमीन के कंपन का अनुभव करते हैं बल्कि शिकार के शरीर द्वारा उत्पन्न बिजली का भी पता लगा सकते हैं। स्टार नोज्ड मोल धरती पर सबसे तेज शिकारियों में से एक है। यह केवल 8 मिलीसेकंड में भोजन की पहचान कर सकता है और उसे पकड़ सकता है। ये मोल केवल जमीन पर ही नहीं पानी में भी रह सकता है। यह एक कुशल तैराक और गोताखोर है और पानी में भी शिकार कर सकता है। ये मोल केवल उत्तरी अमेरिका के कुछ हिस्सों में पाया जाता है और दुर्लभ प्रजाति माना जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।